हुकूमत ने 4 अरब रिलीफ के लिए जारी किए और सुहेल आफरीदी कहते हैं उन्हें मालूम ही नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं अरबों की वारदात खुद करो, बाद में मुकर जाओ और मलबा फौज पर डाल दो। कोई शर्म करो, कोई हया करो। कराची को विफाक को देना नामुमकिन है। MQM रहनुमा ऐलान करें 2 से 3 दिन में कराची फेडरल टेरिटरी में ना गया तो इस्तीफा दे देंगे। शर्जील मेमन कहते हैं मुत्तहदा को कराची ने मुस्तरद कर दिया, ये अब जलसा भी नहीं कर सकते। और कुरान मजीद की तफसीर के लिए मसनूई जहानत का इस्तेमाल ममनुआ करार। मिस्री दारुल अफ्ता के उलमाए कराम का फतवा, कहा तफसीरुल कुरान के लिए AI, चैट GPT और इस तरह की दीगर एप्लीकेशंस पर एतमाद शरन ममनुआ है। नैफ ने गुज़िश्ता बरस 6.2 ट्रिलियन से जायद की रिकॉर्ड रिकवरी की। चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर अहमद रिटायर्ड की वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने नैफ की कारकर्दगी को सराहा। अडियाला जेल में बानी से मुलाकात का रोज, बानी को बहनों समेत किसी से नहीं मिलने दिया गया। फैक्ट्री नाके पर कई घंटे धरने के बाद तीनों बहनें वापस लौट गईं। फिरोजवाला में जहेज कम लाने पर सास और ससुर ने मुबैना तौर पर बहू को आग लगा दी। सना का चेहरा और बाजू समेत 70% जिस्म झुलस गया। लड़की तशवीशनाक हालत में मेयो अस्पताल मुंतकिल, मुल्जिमान फरार। हमसाइयों ने लड़की को रेस्क्यू किया। कराची लियारी मेराम नाके के होटल पर सिलेंडर से आग की शिद्दतगी, होटल तबाह, आग पर काबू पा लिया। जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। और PSL 11 का प्लेयर्स ऑक्शन, गोल्ड कैटेगरी में 31, डायमंड कैटेगरी में 11 खिलाड़ियों को रिन्यू किया जाएगा। ऑक्शन 11 फरवरी को होगा। 8 टीमों पर मुश्तमिल इवेंट 26 मार्च से खेला जाएगा। साना गुल प्लाजा की राख से सियासी चिंगारियां, पीपल्स पार्टी और MQM में जबानी जंग शदीद। फारूक सत्तार का साना गुल प्लाजा पर जुडिशल कमीशन बनाने और सिंध के वजीर आला, वजीर इत्तलात और मेयर के इस्तीफे का मुतालबा। तीनों को बिलावल भुट्टो के नादान दोस्त करार दे दिया। कहा ये पार्टी के चेयरमैन और शरीक चेयरमैन को बर्बाद कर देंगे। एक बार फिर कराची को विफाक के सपोर्ट करने का मुतालबा दोहराया। अली खुर्शीदी बोले जुडिशल इंक्वायरी के बगैर साने की वजूहात और जिम्मेदारों का पता नहीं लग सकता। मौजूदा हुकूमत की किसी भी बात पर भरोसा नहीं। बिलावल भुट्टो सत्तारी जो आपके कान में जो कुछ कह रहे हैं ये आपके नादान दोस्त हैं। ये तीनों मुस्तफी हों, वजीर आला सिंध, मेयर कराची, वजीर इत्तलात। हमारा घमंड और जोम भी पारा पारा होगा और होने वाला है। वो वक्त आ गया है। गुल प्लाजा की तहकीकात के लिए कमेटी के बाद सब कमेटी बनाने का ऐलान। सब कमेटी के सरबराही वज़ीर आला सिंध करेंगे। सूबाई काबीना की शोहदा के अहले खाना को 1 करोड़ फीकस और मुतासरा दुकानदारों को 5-5 लाख रुपए देने की मंजूरी। मुतासरीन दुकानदारों को 1-1 करोड़ रुपए बिलासूद कर्जा भी दिया जाएगा। गोल प्लाजा से मिलने वाली मजीद 4 सोख्ता लाशों की शनाख्त हो गई। शनाख्त शुदा लाशों की मजमूई तादाद 28 हो गई। पुलिस सर्जन डॉक्टर सुमिया के मुताबिक 73 लाशों की बाकियात का मेडिको लीगल प्रोसेस मुकम्मल कर लिया गया। न्यू कराची के हाफिज मोहम्मद आरिफ की बाकियात की शनाख्त भी हो गई। वालिदा ने आग में घिरे आरिफ से फोन पर कलमा पढ़ने का कहा था। आग जल रही है, ऐसे बोल रहा था, रो रहा था मेरा बेटा। फोन में रो रहा था बहुत। मैंने कलमा, इसको कलमा पढ़ाया, कलमा पढ़ो। जले हुए गुल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन और मलबा उठाने का काम दूसरे रोज भी बंद। इमारत SBCA के हवाले पुलिस और रेंजर्स तैनात। तफ्तीशी हुकाम ने गुल प्लाजा का स्केच तैयार कर लिया। इलाके में 11 रोज से गैस बंदिश के बायस 10,000 घरों की मकीनों का इन्हिसार गैस सिलेंडर्स पर। गोल प्लाजा आतिशदगी बड़ा सानिया है। हुकूमत पंजाब हर मुमकिन ताउन के लिए तैयार है। मरियम नवाज की पेशकश। कहा लाहौर में कसीरुल मंजिला होटल में लगी आग से
बार वक्त एक्शन की बदौलत कम नुकसान हुआ, जिस पर रेस्क्यू अमला तारीफ का मुस्तहिक है। अमीर जमात इस्लामी ने MQM PP महाजराई को नूरा कुश्ती करार दे दिया। हाफिज नईम ने कहा, दोनों जमातें मिलकर कराची को तबाह कर रही हैं। सिंध हुकूमत वडेरा शाही निजाम मुसल्लत करना चाहती है। वादी तिरा में बरसों से ऑपरेशन नहीं हुआ, नकल मकानी को बहरानी शक्ल देने की कोशिश की जा रही है। तिरा में जब बर्फबारी होती है नकल मकानी होती है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं नकल मकानी करने वालों के लिए 4 अरब रुपए फंड्स मुख्तस हैं। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान और आजाद कश्मीर में नॉन स्टॉप बर्फबारी। बाबूसर टॉप पर 10 फीट बर्फ पड़ी। जनूबी वजीरिस्तान और अगजई, लोअर और अपर दीर में जमीनी राब्ता मुनक़ता। शाराए कागान और पारस में लैंड स्लाइडिंग से सड़कें बंद। गलियात में 1 फीट बर्फ पड़ने से लोग घरों में महसूर। वादी नीलम, लीपा, पूंछ समेत कई इलाकों में राब्ता सड़कें बंद। कोयटा में 5, कल्लाक में मजीद 2 इंच बर्फ पड़ी। वारी में 9 इंच बर्फ पड़ने से वादी बर्फजार, सयाहों की आमद महदूद कर दी गई। सिंध के मरी गोरख हिल में बर्फबारी से दर्जा हरारत -2 तक गिर गया। कैंपिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। वज़ीर-ए-आज़म भी गैर कानूनी अहकामात दें तो सिविल सर्वेंट मानने के पाबंद नहीं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हाशिम काकड़ के OGDCL भर्ती केस में रिमार्क्स। नैब वकील ने जवाब दिया, अगर सिविल सर्वेंट अहकामात मानने से इनकार करें तो उन्हें अजाब का सामना हो सकता है। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप के सुपर 6 मरहले में पाकिस्तान ने कीवीज को धूल चटा दी। 8 विकेटों से बासानी फतह समेट ली। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल सुबहान ने 4 और अली रजा ने 3 विकेटें हासिल की। पाकिस्तान ने 111 का हदफ 18वें ओवर में पूरा किया। समय मिन्हास के शानदार 50 रन। शाहीन का दूसरे मैच में इतवार को भारत से जोड़ पड़ेगा। हैदराबाद में मारूफ सिंधी शायर डॉक्टर आकाश अंसारी का कत्ल केस अंजाम को पहुंचा। कत्ल का एतराफ करने वाले लेपालक बेटे को सजाए मौत सुना दी गई। मकतूल शायर की लाश गुज़िश्ता साल फरवरी में उनकी रिहाइशगाह से मिली थी। उमरकोट में नौजवान को छुरी से कत्ल करने वाला करीबी रिश्तेदार निकला। अल्लादाद नामी मुलजिम को हैदराबाद से गिरफ्तार कर लिया गया। 2 रोज पहले मकतूल इस्माइल समेजो की वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें उसका गला कटा हुआ था। नौजवान अस्पताल जाते हुए दम तोड़ गया था। बदीन से हिंदू लड़की प्रिया कुमारी 5 साल से लापता। IG सिंध ने कच्चे के डाकुओं के हाथों अगवा का खदशा जाहिर कर दिया। सेनेट की कायम कमेटी बराए दाखिला में ब्रीफिंग। बताया केस में 1000 अफराद से तहकीकात की गई है। कराची शारा फैसल पर तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से 2 मोटरसाइकिल सवार लुकमाचल बन गए। मलीर मेमन गोट में गाड़ी की टक्कर से 8 साला बच्चा जा बहाक, 2 अफराद जख्मी। सिंध में आटे की कीमत में नुमाया कमी। रिटेल मार्केट में फी किलो कीमत 160 रुपए मुकर्रर। 10 किलो आटा 1070 रुपए में फरोख्त होगा। सारिफीन को 40 रुपए तक का रिलीफ मिलेगा। लाहौर में 10 किलो आटे का थैला 905 रुपए में फरोख्त करने की हिदायत। पार्लियामेंट इनकम टैक्स लगा सकती है, कंपनियों के एतराजात मुस्तरद। वफाकी आईनी अदालत ने सुपर टैक्स के निफाज को दुरुस्त करार दे दिया। फैसले से हुकूमत को 300 अरब से जायद का फायदा। भारत नवाज ICC की हट धर्मी उरूज पर। बांग्लादेशी सहाफियों को भारत में T20 वर्ल्ड कप की कवरेज से महरूम कर दिया। 150 सहाफियों के एक्रेडिटेशन मुस्तरद। जराये के मुताबिक बांग्लादेशी सहाफी सिर्फ श्रीलंका में मैचेस कवर कर सकेंगे। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगा या नहीं, हतमी फैसला जुम्मे या पीर को होगा। पाक भारत मैच ना हुआ तो ICC को 65% नुकसान, $1.3 बिलियन से हाथ धोना पड़ेंगे। पाकिस्तान को भी बायकॉट की सूरत में 10 अरब से जायद रकम से महरूम होना पड़ेगा।
ईरान की बहरी नाकाबंदी की तैयारी। एयरक्राफ्ट कैरियर इब्राहिम लिंकन समेत दीगर जंगी जहाजों पर मुश्तमिल अमरीकी बेड़ा मशरिक वस्ता पहुंचा दिया गया। ईरान से तेल दरामद करने वाले ममालिक की भी निगरानी होगी। ट्रंप इंतजामिया ईरान से नई डील के लिए 4 शराइत पर अमल दरामद की ख्वाहा। अफसरदा यूरेनियम की ईरान से मुकम्मल मुंतकली भी शामिल। ईरान किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। ईरान का जवाब जारहती पशिमानी में मुब्तला कर देगा। तर्जुमान वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई ने खबरदार कर दिया। ईरान के खिलाफ अपनी हुदूद के इस्तेमाल की इजाजत नहीं देंगे। अमारात का 2 टोक मौक़िफ़। वज़ारत खारजा ने कहा किसी किस्म की लॉजिस्टिक मुआवनत भी फराहम नहीं की जाएगी। कशीदगी का पुरअमन हल मुज़ाकरात के जरिए ही मुमकिन है। जनूबी कोरिया का भी नंबर आ गया। ट्रंप का जनूबी कोरिया का टैरिफ 15 से बढ़ाकर 25% करने का ऐलान। कहा जनूबी कोरिया की कानून साज असेंबली अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदे की पासदारी नहीं कर रही। ट्रंप के ऐलान के खिलाफ जनूबी कोरिया में एहतजाज। सियोल में अमेरिकी सिफारतखाने के करीब मुजाहरा। The Europeans signed a trade deal with India. The Russian oil goes into India, the refined products come out, and the Europeans buy the refined products. They are financing the war against themselves. यूरोप अपने खिलाफ जंग के लिए फंड फराहम कर रहा है। अमेरिकी वजीर खजाना का भारत और यूरोपीय यूनियन के तिजारती मुआहदे पर रद्द अमल। वजीर खजाना कहते हैं अमेरिका ने यूरोप के मुकाबले में बहुत ज्यादा कुर्बानियां दी। ट्रंप वेनेजुएला की उभरी हुकूमत की तारीफ करने लगे। कहा वेनेजुएला सियासी कैदियों को तेजी से रिहा कर रहा है। इकदाम इंसानी हमदर्दी का ताकतवर इशारा है। हुकूक इंसानी की तंजीम फोरो पेनाल के मुताबिक वेनेजुएला में 151 सियासी कैदियों को रिहा किया जा चुका है। फ्रांस के ऐवान ज़ीरी में 15 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी का बिल मंजूर। मिडल हाई स्कूल तक स्मार्टफोन्स के इस्तेमाल पर पाबंदी की तजवीज। ऑनलाइन हिरासानी और जहनी सेहत के खतरात के पेश नजर ये इकदाम किया गया। मैक्सिको में फुटबॉल मैच के दौरान फायरिंग, 11 अफराद हलाक, 12 जख्मी हो गए। रियासत गवाना हुआटो में मुनशियात फरोश गैंग सरगर्म है। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप के सुपर 6 मरहले में पाकिस्तान की शानदार फतह। न्यूजीलैंड को 8 विकेटों से बासानी हरा दिया। हरवारे में कौमी बॉलर्स ने शानदार परफॉर्मेंस दी। अब्दुल सुबहान ने 4, अली रजा ने 3 विकेटें ली। पाकिस्तान ने 111 का हदफ 18वें ओवर में पूरा किया। शाहीन दूसरा मैच इतवार को रिवायती हरीफ भारत से खेलेंगे। ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस में आलमी नंबर 1 आरियाना सेबेलेंका ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। क्वार्टर फाइनल में अमेरिकी हरीफ को ज़ेर किया। दूसरे क्वार्टर फाइनल में शिकस्त पर अमेरिका की कोको गॉफ रैकेट जमीन पर पटकती रही। और एआई जज की कहानी मद्दाहों को भा गई। हॉलीवुड साइंस फिक्शन थ्रिलर फिल्म मर्सी ने पहले ही हफ्ते 6 अरब रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली।